सपिस्तान, अलसी, उन्नाब। और सपिस्तान, अलसी, उन्नाब तीनों चीज़ों को 100-100 ग्राम लीजिए, पाउडर बनाइए और इसमें 50 ग्राम कलमी शोरा मिला दीजिए। इसका 1 चम्मच सुबह निहार मुँह, 1 चम्मच शाम को पानी के साथ, मुमकिन हो तो गर्म पानी लीजिए। आप इसे लेंगे तो हो सकता है उसी दिन से फ़ायदा शुरू हो जाए और ये जलन जाएगी, पहले जलन, पेट की परेशानी ये वगैरह सब ठीक होगा। और डॉक्टर्स की भी दवाई लीजिए, हमें ज़िद्दी नहीं होना चाहिए। इलाज करना सुन्नत है और किसी से भी इलाज कराएं। ये नुस्खा आप शुरू कर दें, सुबह शाम 1-1 चम्मच। और मुझे उम्मीद है कि जिस दिन आप इस्तेमाल करेंगी उसी दिन से आपको फ़ायदा शुरू होगा, लेकिन आपको दूसरे डॉक्टरों के मशवरे में भी रहना है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।